हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूं तरंग इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में। तो दोस्तों, ये जो पीसीबी आप देख रहे हैं ये चाइना पीसीबी नहीं है। और इसका अंदर ये जो प्रोसेसर आईसी ये 88 का आईसी नहीं है, ठीक है। और कुछ दिन पहले पीसीबी का पावर मैं रेडी करके छोड़ दिया। और जब पार्टी के घर पर लगाया कि उसका साउंड नहीं आ रहा है, तो इसका साउंड फॉल्ट लग रहा है, तो इसलिए मेरा पास वो भेजा है। और पहले से इसका ये जो म्यूट ट्रांजिस्टर ये ओपन है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, तब भी इसका साउंड क्यों नहीं है ये आपको स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगा। और साउंड कैसे ओके किया जाता है ये भी आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा, ठीक है। और ये पीसीबी का साथ जो ऑडियो वीडियो इनपुट का पॉइंट, वो जो जैक है, जैक का कनेक्शन उसका अंदर था, वो भी ओपन करके नहीं लेकर आया। और इसका जो पैनल बॉटम सेंसर कुछ भी नहीं लेके आया। तो तब भी मैं ये किस तरह आपको रिपेयर करके दिखाऊंगा। आप देख सकते हो, देखिए मेरा पास अलग से एक स्पीकर है, ये मैं स्पीकर को कनेक्ट किया, ठीक है। और ये आईसी का नंबर का ऊपर स्टिकर है। तो चलिए, ये ओपन करने का ज़रूरत नहीं है, कुछ भी आईसी हो सकता है, ठीक है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप आपके करके दिखाऊंगा। और ये मैं अलग सा पिक्चर ट्यूब के साथ फिटिंग्स किया, ठीक है। और ये जो वायर में अलग सा कनेक्ट किया, ये जो तीनों पॉइंट है जैक का, यहाँ पर जो नेगेटिव, ठीक है, नेगेटिव का साथ में नेगेटिव कनेक्ट किया, ये जो ब्लैक वायर, ठीक है। और ये जो ग्रीन वाला वायर ये ऑडियो लाइन का साथ कनेक्ट किया। और ये जो येलो वायर मैं वीडियो लाइन का साथ कनेक्ट किया। ये जो तीनों पॉइंट है यहाँ पर, तो ये तीनों पॉइंट को आप आइडेंटिफाई कर सकते हो किस तरह। आप पिक्चर ट्यूब का नेगेटिव पर मैं कनेक्ट कर दिया। और ये जो मीटर है, ठीक है, मीटर को बारजा रेंज पर आपको रखना पड़ेगा। और बारजा रेंज पर रख के ये जो तीनों पॉइंट है, ये ऑडियो वीडियो इनपुट जैक का जो तीनों पॉइंट है, एक एक करके आप टच करेगा तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा पिन का साथ शॉर्ट है। तो ये पिन का साथ शॉर्ट है। तो दोस्तों, ये मैं बारजा रेंज पर मीटर को रख के जब ये पॉइंट पर टच किया, देखिए जो फुल क्वांटिटी जीरो देखा जाता है। और ये पूरा शॉर्टिंग, ठीक है। और उसका बाद ये पिन पर कुछ भी कनेक्शन देखिए नहीं है। और ये जो अलग सा और एक पॉइंट है, यहाँ पर टच करने के बाद देखिए 82 ओम से आ रहा है, ठीक है, 82 ओम्स। और मीटर का हल्का बारजार चिड़चिड़ करके आवाज़ दे रहा है, लेकिन ये पूरा शॉर्टिंग नहीं है। तो इसलिए आइडेंटिफाई करना होगा कि जिस पिन डायरेक्ट कनेक्ट है ये नेगेटिव है, ठीक है। तो चलिए, मेरा पास ये अलग सा ये ऑडियो वीडियो इनपुट का पॉइंट है। और इसका नेगेटिव का साथ मैं एक वायर कनेक्ट करके रखा है। और दोनों एक वीडियो और ऑडियो लाइन का साथ कनेक्ट करके रखा है, ठीक है। तो ये अलग सा दो पॉइंट बच गया, एक वीडियो का इनपुट पॉइंट और एक ऑडियो का। अब कुछ भी इधर उधर होगा तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आप ये कॉर्ड को सिर्फ घुमा के आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए, ज़रूर कुछ ना कुछ आएगा, वीडियो और ऑडियो कुछ ना कुछ आएगा, ठीक है, पीसीबी ओके होगा तो इसका अंदर वीडियो है और ऑडियो नहीं आ रहा है। तो चलिए आपको सप्लाई देके दिखाता हूँ और किस तरह ये चेक करना पड़ेगा कौन सेक्शन का फॉल्ट है। तो चलिए मैं सप्लाई दे देता हूँ। तो मैं सप्लाई तो दे दिया। और देखिए सप्लाई देने के बाद स्पीकर से देखिए चिड़ एक टाइप आवाज़ आ रहा है। तो चलिए मैं वीडियो एक प्ले करके आपको दिखाता हूँ। देखिए वीडियो प्ले किया, अब देखिए। और वीडियो प्ले करने के बाद स्पीकर का अंदर कुछ भी साउंड नहीं है, ठीक है, हल्का सा चिड़ आवाज़ आ रहा है। तो नो ऑडियो भी प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो इसीलिए क्या करना पड़ेगा, मीटर को मैं 200 डीसी रेंज पर सिलेक्ट किया। मेन जो ऑडियो आईसी होता है, ये ऑडियो आईसी का सप्लाई वोल्टेज चेक करना पड़ेगा, कुछ भी ऑडियो आईसी हो सकता है। तो दोस्तों, ये एक 2003 का ऑडियो आईसी है, ठीक है। और इसका ये आउटपुट पॉइंट है, आउटपुट पर आपको वोल्टेज चेक करना पड़ेगा। तो बहुत आईसी का अंदर जिसका ऑडियो आउटपुट पर सप्लाई नहीं मिलता है, ये जो पॉइंट ऑडियो आउटपुट का, ठीक है। लेकिन इसका अंदर जो कैपेसिटर एक होता है, कैपेसिटर का पहले ज़रूर कुछ ना कुछ वोल्टेज मिलेगा। तो दोस्तों, ये कैपेसिटर पॉइंट पर देखिए 8 वोल्ट ये मौजूद है। तो लगता है कि साउंड आईसी से आउटपुट देता है। और ये कैपेसिटर का बाद जो आउटपुट होता है यहाँ पर वोल्टेज नहीं है। तो कुछ कुछ सेट पर यहाँ पर वोल्टेज देखा जाता है, कुछ कुछ सेट पर यहाँ पर वोल्टेज शो नहीं होता है, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो चलिए उसका बाद आपको दिखाऊंगा कि फर्स्ट आपको ऑडियो जो सप्लाई, ये पिन पर ये जो प्रिंटिंग, ये देखिए ये जो लाइन, ये ऑडियो सप्लाई का लाइन है।
ये आईसी पर ऑडियो सप्लाई मौजूद है कि ये भी आपको चेक करना पड़ेगा। तो आउटपुट वोल्ट तो ओके है, तो इसलिए इसका इनपुट वोल्टेज भी ओके होना चाहिए। तो इसीलिए जो ऑडियो का सप्लाई वोल्ट आप देखिए ऑडियो आईसी का, देखिए 118 वोल्ट, ठीक है, 18 वोल्ट इसका सप्लाई ये ओके है, ठीक है, ये ऑडियो का सप्लाई। तो चलिए कौन सेक्शन का फॉल्ट है, आसान तरीका आपको दिखाऊंगा कि देखिए वीडियो ओके है, तो इसीलिए जो कॉर्ड है, ठीक है, ये जो ऑडियो का लाइन का कॉर्ड है, ये कॉर्ड को ओपन करना पड़ेगा। तो चलिए मैं ये कॉर्ड को ओपन किया और आपको वीडियो लाइन देख के रखना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, इस टाइम वीडियो चला गया। तो कुछ कुछ सेट के अंदर इस तरह ये होता है कि ऑडियो वीडियो दोनों कॉर्ड लगाने के बाद तब ऑडियो वीडियो आता है और वीडियो भी आता है, और कुछ कुछ टीवी के अंदर से भी वीडियो कॉर्ड लगाने के बाद भी वीडियो आता है, लेकिन दोस्तों देखिए वीडियो नहीं है। तो चलिए कोई बात नहीं, ये जो ऑडियो पिन को ओपन किया, ये जो ऑडियो आईसी का ऑडियो सिग्नल इन पिन है, ये पिन पर आपको टच करके देखना पड़ेगा। चलिए मैं टच करके देख लेता हूँ। देखिए जब मैं टच किया तो इसका ऑडियो साउंड आ गया। देखिए आपको दोबारा दिखाता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों क्या लगता है, तो ये ऑडियो आईसी ओके है, सप्लाई ओके है, इसका आउटपुट सब कुछ ओके है। क्या लगता है, ये जो सिग्नल लाइन इनपुट होता है जो आईसी का अंदर जाता है जिस पिन से, पूरा वो लाइन को चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए ये जो सिग्नल लाइन जाता है ये आपको अच्छा करके चेक करना पड़ेगा। ये म्यूट ट्रांजिस्टर का मिडिल पिन पर आता है। देखिए यह पिन पर भी सिग्नल मिसिंग है, और उसका बाद इसका पहला रेजिस्टेंस है, यहाँ पर चेक करके देखना पड़ेगा। यहाँ पर ये ओके है, उसका बाद आ रहा है रेजिस्टेंस है। देखिए यहाँ पर भी सिग्नल कुछ भी नहीं है, तो टच करने के बाद ये ऑडियो आ जाता है। तो ये जो लाइन जाता है आपको अच्छा करके चेक करना पड़ेगा, जो शुरू वाला लाइन ये जो जाता है इधर से, और ये आईसी का ये जो पिन है, ठीक है, इसका पिन आप काउंट करके देख लीजिए। मैं लाइन ट्रैक करके देखा है, और आप भी इस तरह लाइन ट्रैक करके देख सकते हो। देखिए ये जो पिन है, ये पिन पर टच करने के बाद भी ऑडियो देखा जाता है। तो क्या लगता है आईसी से, ठीक है, आईसी के ये पिन से ऑडियो नहीं आउटपुट हो रहा है। तो इसका इनपुट लाइन आपको चेक करना पड़ेगा। तो ये जो इनपुट लाइन है ये ऑडियो का, ठीक है, ये इनपुट लाइन है, यहाँ पर कुछ भी सिग्नल नहीं है। तो इस तरह आपको एक एक करके ये जो बीच बीच जो पार्ट्स देखा जाता है इस तरह टच करके देखना पड़ेगा, और उसके बाद आईसी पिन तक आपको देखना पड़ेगा। तो ये मैं सब कुछ चेक करके देखा है, कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है, तो इसलिए लगता है कि ये जो प्रोसेसर आईसी है ये आईसी ख़राब है। तो क्या करना पड़ेगा, तो चलिए आपको ट्रिक दिखाता हूँ। देखिए तो चलिए ये जो मैं छोटा सा एक वायर कनेक्ट किया, आप देखिए ये जो वायर इसका पहले ये देखिए कैपेसिटर है, ठीक है, कैपेसिटर का बाद में लगाया, और ये जो लाइन जाता है बीच में एक रेजिस्टेंस है, और ये ऑडियो इनपुट पिन का साथ कनेक्शन है। तो ये वायर को मैं ये जो जिस पिन पर सिग्नल आईसी से आउटपुट होता है यहाँ पर मैं कनेक्ट करूँगा। तो चलिए मैं सप्लाई भी ऑफ करके रखा है, दोबारा मैं सप्लाई दे देता हूँ, ठीक है, और आपको और एक बार दिखाता हूँ कि ऑडियो लाइन इन करके, ऑडियो लाइन इन किया और इसका वीडियो भी स्टॉप हो गया। तो चलिए मैं वीडियो दोबारा प्ले करके दिखाता हूँ। वीडियो प्ले किया, आपको बहुत क्लियर करके मैं दिखाने के लिए कोशिश करता हूँ। देखिए वीडियो में प्ले किया, ठीक है, तो इस टाइम देखिए, देखिए ये जो वायर मैं ओपन करके रखा है, ये वायर को मैं ये जिस पिन पर टच करने के बाद ऑडियो आ जाता है, ये पिन पर कनेक्शन करके छोड़ देना पड़ेगा, नहीं तो आपको ये आईसी को चेंज करके देखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैं सोल्डरिंग कर दूंगा, ठीक है। तो जब ये पिन पर सोल्डरिंग कर दूंगा तो ये आईसी काम नहीं करेगा। तो दोस्तों जब ये आईसी काम नहीं करेगा उसी टाइम इसका वॉल्यूम जो होता है, ये वॉल्यूम रिमोट से टीवी का वॉल्यूम कंट्रोल नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट ऑडियो ये ऑडियो साउंड आईसी पर चला जाएगा। तो आप सेट टॉप बॉक्स से उसका ऑडियो कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो तब भी आपको सप्लाई ऑफ करके एक बार दिखाता हूँ कि बीच बीच चिरिक चिरिक आवाज़ आता है, तो ये आईसी लूज कॉन्टैक्ट प्रॉब्लम से भी हो सकता है। तो इसीलिए ये आईसी को थोड़ा सा एक बार लूज कॉन्टैक्ट को चेक करना पड़ेगा। मैं 2-4 पिन को मैं सोल्डरिंग काट देता हूँ, ठीक है।
तो चलिए मैं सप्लाई एक बार देख लेता हूँ, ठीक है। तो सप्लाई तो मैं दे दिया, तब भी इसका ऑडियो नहीं आ रहा है। तो ये आईसी का ही फॉल्ट है। तो चलिए यहाँ पर ही मैं कनेक्ट कर दूँगा।